तो भाई समीर मोबाइल में आपका फिर से स्वागत है। ये भाई अभी आए थे, आईफोन 11 प्रो लिए हैं, देख सकते हैं व्हाइट कलर में। और कहाँ से आए हो भाई? कोटा से आया हूँ भैया। कोटा से आए हैं भाई। हमारा यूट्यूब में, ये इंस्टाग्राम में हमारा वीडियो कंटिन्यू लाइक करते रहते हैं। और ये भाई लिए हैं आज 11 प्रो। ठीक है भाई, क्या नाम है आपका? रोशन नाम है भैया। रोशन नाम है भाई का। 11 प्रो लिए हैं। ठीक है, आप लोग को भी कोई सा भी फोन चाहिए, एंड्रॉइड का फुल कलेक्शन रहता है। जो भी मॉडल लेना चाहते हैं सब मॉडल रहता है। हमारा इंस्टाग्राम के आईडी में कंटिन्यू स्टोरी में हमेशा रेट के साथ डला रहता है। सब कंटिन्यू आप रेट के साथ जाके देख सकते हैं और रेट के साथ आप ले सकते हैं। डला रहता नहीं भाई? डला आपके रहता सामने भैया। कितने लोग लेके गए हैं मोबाइल? कई जने 7-8 जने लेके गए हैं। हाँ। अच्छे से अच्छे रेट में मिल जाएगा आपको। आप आ सकते हैं राजू प्लाजा, समीर मोबाइल। समीर मोबाइल। ठीक है भाई, ठीक है धन्यवाद। भैया। ऐसी सपोर्ट प्यार बनाए रखना भाई। ठीक है भैया।